इस आदमी के बच्चे का एक पैर का जूता निकल जाता है और वो अपने बच्चे के जूते को पहनाने लगता है और वो अपने मोबाइल को नीचे रख देता है। तभी एक चोर आता है और उसके मोबाइल को लेकर बड़ी तेज भागता है। फिर ये आदमी चोर चोर चिल्लाकर अपने बच्चे को लेकर भागने लगता है उस चोर के पीछे, लेकिन उसे पकड़ नहीं पाता है। और तभी एक डॉग उस चोर के पीछे ये आदमी को भागते देखता है, तो ये डॉग भी उस चोर को पकड़ने के लिए उस आदमी के पीछे भागने लगता है। लेकिन डॉगी एक शॉर्टकट रास्ते से भागते भागते एक नाले के पास जाता है और उस नाले से इसे हटा देता है और वहाँ एक केले का छिलका लाकर रख देता है। फिर वो चोर भागते भागते इस केले पर पैर रख देता है और वो चोर उसी नाले में गिर जाता है। उसके बाद उस चोर को पकड़ लेते हैं। दोस्तों, इस डॉगी के समझदारी के कारण ये चोर पकड़ा गया, इसके लिए एक लाइक तो बनता है।